या ऑल गुड गाइस, कैसे आप सभी लोग। तो आज की इस वाली वीडियो में हम खेलने जा रहे हैं पीसी क्रिएटर। तो गाइस इस गेम में कुछ ऐसा होगा भाई, हम होंगे एक माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियर और भाई हमें बनाना होगा एक पीसी। तो गाइस चलो इस गेम को स्टार्ट करते हैं। भाई हम तो अभी फिलहाल तो गेस्ट के आईडी से लॉगिन करेंगे। आई एम जॉर्ज, वेलकम टू पीसी क्रिएटर 2 एंड व्हाट इज़ योर नेम। भाई मैं अपना नाम रख देता हूँ, कुछ नाम तो यार सिंपल ही रखूंगा ना। वी आर रख ले, नहीं यार वंशी रख लेते हैं ना भाई, मेरा असली नाम भी वंशी है तो वंशी रखूंगा। लो भाई हमने रख दिया अपना नाम। नेक्स्ट इनमें निकनेम रखूँ क्या? चलो भाई निकनेम रख देते हैं अपना। भाई मेरा निकनेम वंशु है तो भाई निकनेम रख दूंगा अपना। लो भाई वंशु रख दिया निकनेम अब तो। हाँ भाई चलो, कैसा स्मार्ट कोई ऐसा चूज़ करूँ, कैसा चूज़ करूँ भाई? मुझे तो ये ठीक लग रहा है जो सबसे पहले दे रखा है ना, ये मस्त है भाई, मैं तो इसको चूज़ करूँगा। ठीक है, गारंटीड जस्ट हैव अ ईयर अवे टाइम श्योर फाइल्स नेक्स्ट मूव गाइज नीड टू स्टार्ट हंटिंग। ठीक है भाई अब जॉब स्टार्ट करते हैं हम अपनी। अरे यार हटा हटा सब चीज़ स्किप कर। बट मुझे नहीं देखने की ज़रूरत, देख लेते हैं यार, काम की चीज़ें हैं सब, कोई बात नहीं भाई। नहीं हमें काम यार, क्लोज यार क्लोज। भाग यहाँ से, मैं अपने आप काम कर लूँगा भाई, सीख जाऊँगा धीरे धीरे। अब भी नहीं सीखा तो कभी तो सीख ही जाऊँगा ना भाई। वंशु भाई वंशु बोल रहा, ठीक है भाई चलो कोई बात नहीं। तो भाई चलो अब हम पीसी बनाना स्टार्ट है। पीसी कहाँ पे आ रहा है स्टार्ट, चलो भाई अब हम पीसी बनाना स्टार्ट कर देते हैं। ये पीसी यहाँ पे रखा है, इसको उठा के इधर रख देते हैं। ठीक है स्टार्ट। गीगाबाइट्स भाई, कितने गीगाबाइट्स रखे इसमें? विंडो 10 घेरनी है ना भाई, चलो विंडो 10 घेर देते हैं इसके अंदर। लो भाई हमने इसके अंदर विंडो 10 घेर दी भाई। मैं अपने लिए ऐसे पीसी बना लूँ, सही है भाई, अपने लिए यहीं से बना लूँगा। इंस्टॉलिंग विंडो 10। ठीक है भाई हमने इंस्टॉल तो कर दिया इसके अंदर विंडो 10। और प्रोसेसर कौन सा घेरे भाई इसके अंदर? राइजन 9 घेरने पर यार, उसके अभी इतने बजट नहीं है ना हमारा बनाने का उसको, वरना राइजन 9 घेर देते भाई, उससे हड़प लेते ज़्यादा पैसा। लो भाई ये तो बन इसमें विंडो 10 तो डल चुका है। अब क्या करना है? ठीक है पावर, चलो भाई दबा दिया हमने पावर का ऑप्शन। इसको यहीं पे रख देते हैं, ये कह रहा है यहीं पे रख दो। ठीक है भाई क्विट। ओ भाई ये क्या है भाई, इतनी जल्दी कंप्लीट भी हो गया? ओ भाई इतना आसान गेम है। चलो भाई अब चलते हैं दूसरी लेवल की तरफ। दूसरी लेवल में देखते हैं भाई क्या सीन है भाई। इसका नाम रूबी है, रूबी है भाई इसका नाम। ये जो औरत हमसे वो कह रही है ना कंप्यूटर बनाने के लिए। ठीक है भाई। Hi guys, my computer is acting weird. I was just running. ठीक है भाई सब कर देंगे तेरा सब। चलो भाई सब ठीक है भाई, सब कर देंगे अब, तू टेंशन मत ले, अब हमारे ऊपर छोड़ दे ये सब चीज़ें। हम ये बड़ी अच्छी बात कही आप। आगे ना करने पे, अब हम आगे भाई। ठीक है हाँ ठीक है भाई स्टार्ट कर देते हैं। और क्या करना है इसमें यूँ बताओ पहले तो, रूबी जी क्या करना है इसमें यूँ बताओ भाई। इसमें राइजन 9 तो नहीं घेरना, हम नहीं घेरेंगे इसमें राइजन 9, हमारा काम नहीं है राइजन 9 घेरने का। हमारा काम है इसमें प्रोसेसर नहीं, क्या बोलते हैं उसको, अरे हाँ जो भी होता है वो भाई मुझे नहीं पता। हाँ ये क्या है? सीसी क्लीनर। ठीक है भाई चल दबा देते हैं इंस्टॉल। भाई कैसे मुझे ऐसा लगा, ऐसा क्यों फील हो रहा है भाई मैं एक कंप्यूटर चला रहा हूँ असली, वो फ़ोन के अंदर भाई। चलो इसको दबा देते हैं अब इसको। ठीक है यार इतना तो आता है भाई, तू क्या बिल्कुल बुद्धू ही समझ रहा है क्या? चलो भाई ठीक है इसको भी डाउनलोड कर लेते हैं। क्या हो रहा है यार, झाड़ू पोछा क्यों लगवा रहा है हमसे भाई? हम पीसी बनाने आए ना कोई। अच्छा इसने हमसे कहा था इस सिस्टम को क्लीन करो मेरे। अरे भाई ये सिस्टम है तो इसका। अब तो भाई हर चीज़ मैं जब बोले करेगी तो पढ़े करूँगा इसकी चीज़ों को, क्या लिख रहा है क्या नहीं भाई, क्योंकि वो यार फिर ना दिक्कत आ जाएगी, जब पढ़ेंगे नहीं तो दिक्कत आ जाएगी भाई उसमें। ठीक है भाई इंस्टॉल पता नहीं यार क्या क्या कह रहा है, बस मैं तो भाई इंस्टॉल करे जा रहा हूँ। और भाई मुझे ज़्यादा कुछ पीसी इसी बारे में नॉलेज है नहीं, तो भाई आपको तो आप बता देना, आप देख लेना भाई क्या है डिवाइस इंस्टॉल। ठीक है भाई मुझे तो बस ये लिखा रहा है भाई, अभी दबा देते हैं इस कट्टस को, एक कट्टस जो बता रहा है। ठीक है भाई हाँ अब बता आगे क्या करना है। ले भाई कर दिया हमने तो, अब इसको यहाँ पे रख देते हैं। ले भाई हो गया तेरा पीसी कंप्लीटेड। $400 हमने इसके चार्ज कर लिए भाई इससे। ठीक है मज़े आ गए। यू आर ऑल सेट नाउ। ठीक है भाई रूबी भाई फर्स्ट द यू कैन अमेजिंग। ठीक है भाई ये कह रही है तुम अमेजिंग बच्चे हो, बहुत बच्चे भाई बड़े हैं इस गेम में तो। ठीक है बट भाग यहाँ से भाई। देखते हैं ट्रेविस। ठीक है गेटिंग आई नीड योर एक्सपर्टीज, आई मेक अ लिविंग फ्रॉम स्ट्रीमिंग गेम्स। हो तू भी गेमर है भाई मेरी तरह, एंड लाइव नोटेड। ठीक है भाई लेट्स चेक इट आउट हूँ। आई कैन टेल स्ट्रेंज अवे यू पावर पोलिंग इज अंडर
अंडर पावर। ठीक है भाई जॉर्ज, डेट माई आई ऑनेस्टली आई डिड पुट थॉट इनटू द पावर सप्लाई डिड थिंक। ठीक है भाई जो ये बोल रहा है भाई मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक है बस मैं पढ़ते जा रहा हूँ। इट वॉज अ कॉमन ओवर साइड बट मैं अपने आप कर लूँगा जो मुझे करना होगा। ठीक है ले हमें अपने आप कर लेंगे भाई हम जो हमें करना होगा। ठीक है हमें मैकेनिक, तू है मैकेनिक, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हमें तू है, तू हमें बताएगा कि क्या खराबी है इसके अंदर। हम बताएंगे ना वो तो तुझे कि अगर डिस्प्ले ख़राब होगी तो यूँ कहेंगे डिस्प्ले उड़ गई भाई, ऐसे बता देंगे ना इसको। चलो भाई इसको डाउनलोड कर ले पहले तो। ले भाई दबा दिया हमने, डाउनलोड कर लेते हैं इसको। ठीक है भाई लो अभी डाउनलोड कर लेते हैं इसको। और क्या करें, चलो भाई चलो अभी चलते हैं और अभी इसको दबाते हैं क्लीन नाउ। ठीक है भाई क्लीन कर दे इसको सबको। मुझे लगता है ये भी हमसे यही कह रहा है कि भाई इस चीज़ों को इसको क्लीन कर दो, क्लीन सिस्टम। और भाई इसमें तो ओहो माइनक्राफ्ट, यार माइनक्राफ्ट खेलते हैं चलो। माइनक्राफ्ट कैसा है इसका, माइनक्राफ्ट ही देखता हूँ आज तो प्ले। मैं माइनक्राफ्ट में देखते हो। अरे भाई ये क्या कर रहा है, ओ भाई इसके अंदर तो अलग ही सिस्टम हो रखा है भाई साहब, क्या कर रहा है ये। अरे इसको यही ठीक करवाना है तो अच्छा भाई तो जी डिस्क डिस्प्ले यार पहले बताता ना। ये कह रहा है भाई मेरे इसका स्पेस बढ़ा दो शायद से। रुक जा भाई उसके लिए तो हमें ना एक ना कुछ डाउनलोड करना पड़ेगा। क्या डाउनलोड करें, अरे यार क्या डाउनलोड करें, GTA 5 डाउनलोड करते हैं। लो भाई हमने इस गेम के अंदर इसके अंदर भाई GTA 5 डाउनलोड कर लिया है। ओ भाई क्या मस्त है। अरे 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 ये क्या हो रहा है। ठीक है ओके ओके चल भाई चल। अरे यार मुझ पे खेलना नहीं आ रहा ना ये गेम भाई, मुझ पे खेलना नहीं आ रहा बिल्कुल भी ये गेम। अच्छा ये चलो भाई इसको उंगली रुक जा। अरे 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 चेंज, अच्छा ये चेंज करना है। चलो तो चलो भाई इसको चेंज कर देते हैं भाई। चलो इंसर्ट दूसरा लगा दिया है भाई हमने उसकी जगह तो। ठीक है और अभी इस वाले पीसी में करना क्या है। ओ हो गया, इतना सा काम था यार बस। अरे जा यार तूने इतना सा काम करने के लिए दिया। ठीक है भाई हमें एक अच्छे तेरे में GTA 5 डाउनलोड कर लिया। ठीक है $20 दे दिए भाई, फ्री में डाउनलोड नहीं कराया। ठीक है अरे और कोई तो दे दो भाई मुझे कुछ स्पीड। चलो ठीक है स्पीड है, क्या हो रहा है ये नॉट। ठीक है भाई चल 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 चल। अरे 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 क्या बोला तूने? हो क्यों नहीं रहा। अच्छा ऐसे होगा तो भाई इसको ये पता नहीं क्या कर रहा है, पर भाई मैं कुछ बस करता जा रहा हूँ करता जा रहा हूँ। अभी मुझे पता नहीं क्या कर रहा है, क्या कर रहा हूँ भाई मैं। ठीक है बस करता जा रहा हूँ करता जा रहा हूँ करता जा भाई, करते जाओ करते जाओ। चल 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 90% तो भाई हो चुका है, अब नहीं हो रहा बाकी का ना। अब बाकी का नहीं हो रहा भाई। और हो गया भाई बाकी का भी हो गया। अब 90 बस 2% रह रहा है, 2% ना 1% रह रहा है और ये हो गया भाई 100% फिनिश। चलो भाई अब हमें ना एक है, ये क्या हुआ भाई मुझे पता नहीं चल रहा है, बस मैं करता जा रहा हूँ बस भाई, करता जा रहा हूँ करता जा रहा हूँ करता जा रहा हूँ। इमली है भाई इसका नाम। ठीक है एमिली है भाई इसका नाम, इमली नहीं है। मेथड यू लाइव भाई इसको पढ़ के आपसे मिलेंगे भाई। तो भाई इसने हमसे कहा था कि भाई मेरे लिए एक तुम पीसी बना दो अच्छा सा। तो भाई हमने इससे कह दिया कि चल बना देंगे तेरे लिए एक पीसी बढ़िया सा। तो भाई आ चुके हैं पीसी बिल्ड के अंदर। ठीक है भाई बता क्या क्या करना है इसके अंदर। पहले तो भाई मदरबोर्ड घेरना होगा है ना। अरे अरे भाई ये हाथ कहाँ से आ रहा है। हाँ ठीक है चलो भाई क्या घेरे इसके अंदर, दबाओ इसको इंसर्ट। ठीक है क्या इंसर्ट करा हमने इसके अंदर, ये ठीक है भाई ले इसको इंसर्ट कर दिया। ग्राफिक कार्ड है, ये ग्राफिक कार्ड पता नहीं क्या है मुझे भाई पता नहीं चल रहा। मैं इंसर्ट करिए तो भाई पक्का वो है क्या बोलते हैं उसको, हाँ वो प्रोसेसर भाई, ये तो प्रोसेसर था। रैम इसकी अरे बता ना रैम। ओ ये क्या है भाई मुझे नहीं पता चल रहा, पर हाँ इतना पता है रैम के लिए कोई अच्छा सा घेर दे इसके अंदर। नहीं भाई नहीं हमें नहीं घेरना कोई अच्छा ना, हम भाई बुरा ही ठीक है भाई। ठीक है वीडियो कार्ड, इसके अंदर हम वीडियो कार्ड भी घेर देते हैं। वीडियो कार्ड का मतलब भाई ग्राफिक कार्ड होता है क्या है। ये SSD वाला एरिया आ गया। ठीक है भाई SSD हमने इसके अंदर डाल दिए। कितने की भाई, साइज़ 512 GB साइज़ है SSD का भाई इसकी। लो भाई घेर दिया हमने SSD भी इसके अंदर। और भाई अब क्या है ये भाई मुझे नहीं पता ये क्या है, बस मैं घेर रहा हूँ भाई। ये कूलर है कूलर। ठीक है भाई लिखा आ गया ऊपर कूलर है। और ये क्या है, पावर सप्लाई है भाई, ये पावर सप्लाई है। पावर सप्लाई घेर देते हैं इसके अंदर। कितने भाई लो 500 वाट की ये पावर सप्लाई है, ये भी डाल दिया हमने इसके अंदर।
टर्मिनल ये क्या है भाई, मुझे नहीं पता, मैं बस लगा देता हूँ इसके अंदर ना इसको। ए चल चल चल, अरे अरे भाई इसको पूरा कर लेते हैं, पहले इसमें कलर कर लेते हैं, ठीक है गाइस। तो भाई अभी हम इसको 94% तो कर चुके हैं, पर भाई अभी तो बहुत सारा नहीं। ओ लो भाई हो गया, पूरा हो गया। अरे क्यों नहीं हो रहा? ओ लो भाई हो गया आखिरकार पूरा फिनिश। लो भाई तेरे लिए पीसी बना दिया, एक अच्छा सा मस्त सा पीसी बना दिया भाई तेरे लिए। तूने कहा पैसे मिलेंगे मुझे, हाँ भाई मिलेंगे, पैसे क्यों नहीं मिलेंगे, फोड़ दूंगा इसको, पैसे नहीं दिए तो भाई। गाइस आज की इस वाली वीडियो में सिर्फ इतना ही। किसी और वीडियो में मिलेंगे किसी और अच्छे गेम प्ले वीडियो के साथ। बाय बाय, टाटा, सी यू गाइस।